أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
माशाअल्लाह जज़ाकल्लाह। बहुत ही अहसन तरीके से उस्ताद मुकर्रम ने सहीफ़ा कुदरत की तिलावत की। अल्लाह ताला उस्ताद मुकर्रम की उम्र में सेहत में मज़ीद बरकतें अता फ़रमाए और अल्लाह ताला हमको इस लाराइब किताब का नूर जो है उससे अपने दिलों को रोशन करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। और अब महफ़िल का बाकायदा आगाज़ जो है उसी सहीफ़ा कुदरत की तिलावत से हो चुका है। अब इसके बाद तरतीबवार सनाख़ान मुस्तफ़ा जब वो जोक दर जोक जहाँ तशरीफ़ लाएंगे और आका की नाज से हमारे दिलों को मुस्तफ़ीज़ करेंगे, तो मैं इंशाअल्लाह ताला एक शेर के साथ अगले सनाख़ान को दावत दूँगा। पहले सनाख़ान को यहाँ स्टेज पर तशरीफ़ लाए और हमारे दिलों को आका की सना से जो है वो मुस्तफ़ीज़ फरमाए। उससे पहले आला हज़रत अज़ीमुल बरकत मुजद्दिद दीन व मिल्लत कुश्ता इश्क व मोहब्बत अशाह इमाम अहमद रज़ा फाज़िल बरेलवी आपके लिखे चंद अशार आपकी रोशनी में करूँगा। मोहब्बत से समात फरमाएँ। अर्श की अक्ल दंग है, चरख में आसमान है, जाने मुराद अब किधर, हाय तेरा मकान है। और अर्श पे ताज़ा छेड़छाड़, फर्श में तुरफा दोम दाम, कान जिधर लगाइए तेरी ही दास्तां है। और वो जो ना थे तो कुछ ना था, वो जो ना हो तो कुछ ना हो, जान है वो जहान की, जान है तो जहान है। इन्हीं जुमलों